The recent uprising of Hindi cinema that saw realism entering into the mainstream narratives has gifted us some solid actors. Today, in our Get Candid episode, we meet one such incredible talent, Mohammed Zeeshan Ayyub, acclaimed for his memorable performances of Ranjhana as Murari and as Manish Bharadwaj in No One Killed Jessica. He recently made his presence felt in mainstream movies like Shah Rukh Khan's Raees and Salman Khan's Tubelight. A product of National School of Drama, Zeeshan enjoys the craft and endeavours to humanise the process of acting and make it something more than a mere piece of craft. He has shown even while sharing the screen with stalwarts. Watch him uncover his journey, the process of acting, some other unheard instances, and about his role in upcoming thriller Sameer. Let's get candid with Zeeshan Ayyub. Hi, this is Himanshu from creativeyatra.com again, and today we are sitting with none other than Zeeshan Ayyub with us. Thank you. Zeeshan, who is a brilliant actor and acclaimed actor, I would say. He has performed various films, including No One Killed Jessica's famous performer of Manish Bharadwaj, I guess. And Murari, though we always knew about Ranjhana. So, he has been featured in the movie Tubelight and recently in Raees also, which was shot in Ahmedabad. Now, he is coming up with one another flick that is called Sameer. And today, we are going to talk to Zeeshan Ayyub about his journey, about his performances and about Sameer. So, let's get candid with Zeeshan Ayyub. Hi, Zeeshan. Thank you much. Pleasure to meet you. Let's start our conversation with a sip, please. Thank you. Oh, cheers. Cheers. It's a dry stick. Saath pherun ki to baat hai tumhe. दोबारा लेने में घिस थोड़ी जाए। So Zeeshan, यार हम पहले ही काफी fascinated हैं आपकी presence से यहाँ पर, but ज़्यादा fascinated जो करता है वो है सर जी आपका on-screen presence, आपके expressions on-screen जो आते हैं। So आपका ये जो process है, how you develop an actor within you, so can you please elaborate us the process of that? You know, becoming an actor, क्योंकि usually क्या है cinema में इतना ज़्यादा scope मिलता नहीं है actors को अपने you know explore करने के लिए character को. So how do you have, what do you have that process in you? It's quite a long process to feed your actor inside. So I think it started long back when even I was a kid. तो लोगों को ऑब्जर्व करने की पुरानी आदत थी तो मज़ा आता था कि अरे ये टीचर ऐसा करता है ये ऐसा करता है तो वहाँ से कहीं आई थिंक इट स्टार्टेड एंड देन आई वेंट फॉर ऑफिशियल ट्रेनिंग आल्सो इन नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा तो वो किया उसके बाद पर कंटिन्यूसली आई वाज डूइंग थिएटर इन दिल्ली ओनली देन मुंबई आके भी शुरुआत में थोड़ा थिएटर किया एंड देन सडनली आई लैंडेड अप इन फिल्म्स अबे चूल्हे भाड़ में गया तुम्हारा प्यार कल की मरती आज मर जाए जोया हमारी तरफ से और अपने रंडी रोना ना प्यार का रोते रहो सोना नहीं है Basically, I think what one has to do is you have to train yourself that much. You have to hone your skills to an extent that when a character comes to you, your process of approaching the scene, the lines, it should change. Because we know because of financial constraints and everything that is happening. So you don't get enough time to prepare a character in that sense. So what you have to do, your homework and that should be pretty strong and for that you have to train yourself again and again on a daily basis you have to train yourself you have to keep your skills alive you have to keep your concentration and observation alive so I think that is what I'm trying to achieve I won't say that I'm there but I'm trying to make myself more comfortable with the scenario around me and I think the basic thing that I carry with me in any film is I try not to repeat myself, first of all, and in terms of attitude, I don't believe in those kind of skills just changing the physical attribute or changing the voice. I think it's more about the truth and the attitude of the character and how you are responding in a situation. So you just need to think about something else that is written in the scene. You have to believe in something else. Your attitude should be different from the attitude written in the screen, in the scene, because that attitude is definitely there. Those lines will communicate what they were meant to communicate on certain level. मतलब वो 10% भी हो सकता है, वो 50% भी हो सकता है. That is how an actor decides कि how much they want to retain the original idea and what new they want to add.
So this is my process. I try to add another dimension. So it becomes layered or थोड़ा ज़्यादा human लगता है. Because I think हमारे किसी भी character की basic बात जो lack कर जाती है generally वो होती है वो human नहीं लगते. वो it looks कि it is a performance. It has been created by somebody. किसी ने सोच के बहुत craft किया है. And as soon as you put layer into your character, suddenly it looks like यार इसको मैंने देखा है कहीं पीछे वाली चाय की दुकान पे एक ऐसे ही आदमी आता है. हाँ. और somebody will say कि मेरे कॉलेज का मेरा एक दोस्त है वो ऐसा ही है या कई बार मैं ही ऐसी हरकतें करता हूँ. वो तो देखा ही हमने. वो आपका जो डायलॉग है जिसमें बोला था कि मैं गोली 2 इंच कान के दूर से मारना चाहता था, नो किल जैसे का गया. तो फिर समीर का हम डायलॉग ले लेते हैं जैसे कि मैं इंजीनियर हूँ साहब, मैं टेररिस्ट हूँ, जहाँ पर आप इस तरह से समझाते हैं. तो जब वो मल्टी लेयर जो आप अपने अंदर परफॉर्मेंस में लाते हैं जिसमें यू गेट फॉर यू फॉरगेट द होल वर्ल्ड एंड यू कम ऑन द स्क्रीन. Everything focuses just on how to be in that situation when you are right now we are talking. तो अभी इस time पे अगर मैं 10 चीजें सोचता रहूँ कि अरे इसके बाद मुझे वहाँ जाना है, फिर ये करना है, तो मेरे आपसे बात करने का attitude जो है वो थोड़ा बदल जाएगा. Obviously मतलब it will affect me. So first of all आपको इतना जिंदा रहना जरूरी है कि आपको जो आप सोचते हैं वो चीज़ affect करे. तो आपके चाहे वो expressions हो, चाहे वो आपकी voice हो, चाहे intonation हो, तो सारी चीज़ें बदलती हैं. तो ये करता हूँ. प्लस मैं टेक्स्ट करने से थोड़ा जो हूँ पीछे रहता हूँ. अच्छा, क्योंकि मैंने अभी टेक्स्ट बहुत खतरनाक चीज़ है जो मुझे समझ में आई एक्ट्रेस के लिए. अभी मैं रिसेंटली देख रहा हूँ जो यंग एक्टर्स आ रहे हैं काफ़ी. हम लोग हमारा थिएटर ग्रुप चलता है बॉम्बे में, तो उसमें नए एक्टर्स आते रहते हैं और समझ में आता है कि उन लोगों को ना बेसिक इंटोनेशन का फ़र्क समझ में ही नहीं आता. बिकॉज वॉट आई हैव ऑब्जर्व्ड कि टेक्स्ट करते करते, सिर्फ मेल करते करते, they are just almost forgetting कि मैं अगर इस line को बोलते हुए इस जगह पर stress कर दूंगा या tone को ऊपर या नीचे करूंगा तो उसका meaning बदलेगा. For them just communicating the words is the meaning, communicating the message itself. So I think that is quite dangerous. तो मैं जब से मुझे समझ में आया है तब से I'm trying to avoid that कि phone पे बात कर लो, उससे better है. अब तो मेरा मानना है voice message भी आ गए हैं तो मैं अब ज़्यादा उस पर चला जाता हूँ कि जिंदा रहूँ, क्योंकि कई बार अपने ऊपर वो खतरा लगता है कि अगर ये हो गया तो खाना कहाँ से खाएंगे. सही बात है. फॉरेन एक्टर दैट इज ब्रेड एंड बटर. तो आई थिंक वो कुछ इस तरह की चीजें अपनी चलती रहती है. सर आई एम नॉट अ टेररिस्ट, आई एम एन इंजीनियर. मैं यासीन का दोस्त हूँ. जल्द से जल्द यासीन के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं मिली ना तो बेटा तू बनेगा बकरा और मैं बनूंगा कसाई. Talking about your film Sameer that we are soon going to see in the theaters on 8th September. Yeah. That is going to be that is based on the heinous acts of terrorism that has been going on since more than 2 decades now. So please tell us something about the film and definitely your character in it as an engineer or whatever you are. I think the best part about Sameer, what I liked in the script at first, is actually this film for me is not about terrorism or even the problem of terrorism on its face value. जो हम लोगों को लगता है कि अच्छा टेररिज्म का ये है, because I think उस पर बहुत सारी films आ चुकी हैं, हम देख चुके हैं terrorist का negative part भी. उसके कई लोग रीजनिंग भी देने की कोशिश करते हैं कि क्यों एक आदमी टेररिस्ट बन जाता है, सर्कमस्टांसेस और 10 तरह की बातें हैं. दो आई डोंट थिंक के वो कभी भी जस्टिफाई किया जा सकता है किसी का टेररिस्ट बनना. प्लस या फिर हम एक देखते हैं पुलिस ऑफिसर का एक कैरेक्टर होता है जो इधर करप्ट होता है या फिर बहुत ऑनेस्ट होता है. तो जनरली हम लोग ब्लैक वाइट में हमें देखने की आदत, यिन यांग ब्लैक वाइट, हाँ गुड बैड पर्सपेक्टिव, उसी पर्सपेक्टिव में हम सारी चीज़ों को डालने की कोशिश कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव बनाने की, कि क्लीन लाइंस होनी चाहिए. आई डोंट थिंक लाइफ जो है वो लाइंस में ऑपरेट होती है. लाइफ जो है वो कर्व्स में ऑपरेट होती है, कनेक्टेड होती है, डॉट्स होती हैं जो मिलके एक वर्ल्ड क्रिएट होता है. और दैट इज़ वाई आई थिंक इट्स अ केओस बट इट्स अ ब्यूटिफुल केओस एंड वेल कोरियोग्राफ्ड केओस. तो यू एंजॉय योर सेल्फ, माइंडफुल केओस और एक कमाल का फ्लो होता है, एक जर्नी होती है. आई थिंक दिस फिल्म टेक्स अ स्टेप फर्दर. वो इसके आगे जाके इसका इफेक्ट लोगों की लाइफ पे क्या पड़ता है, इट गोज मोर इन टू दैट. तो फॉर मी समीर इज मोर अबाउट के ये राजा था, इसकी इस राजा से लड़ाई थी और ये दोनों के टाइम पे ऐसा ऐसा इनका साम्राज्य था. आई थिंक वो बड़ा ही ऊपरी मुझे हमेशा लगता है. इवन जब मैं हिस्ट्री पढ़ता था मुझे तब भी लगता था कि हाँ ये तो बहुत अच्छे है कि हाँ. ये राजा बहुत अच्छा था, ये राजा बहुत ख़राब था. पर जो लोग थे
उस टाइम पे उन लोगों की क्या स्थिति थी, क्या परिस्थिति थी? जैसे एक बड़ा अच्छा एक प्ले है, मैं जनरली अभी हम बात कर ही रहे हैं, कैंडिड बात है तो ला सकता हूँ, अंधायुग करके एक बहुत फेमस प्ले है धर्मवीर भारती जी का, और इंडिया के वन ऑफ द बेस्ट प्लेस में, वर्ल्ड के एक्चुअली वन ऑफ द बेस्ट प्लेस में मेरे हिसाब से है वो, और क्लासिक माना जाता है। उसमें एक बहुत इंटरेस्टिंग वो प्ले ओपन ही होता है दो पहरेदारों से और फिल्म जो है वो बेसिकली महाभारत के 18वें दिन शुरू होती है, तो खत्म मतलब वॉर के बाद शुरू होती है फिल्म बेसिकली, कि वॉर खत्म हो चुकी है, ये कौरवों का पतन हो चुका है, पांडव विजयी हो चुके हैं, उस टाइम पे शुरू होती है, और बाहर जो पहरेदार हैं उनके जो बातचीत है वो इतनी खूबसूरत है, क्योंकि वो ये बात आती है कि हमारे लिए तो अभी भी सेम है, तब भी सेम था, हम अभी भी बाहर पहरे पे बैठेंगे, अंदर कौरव बैठा है या पांडव बैठा है, हमारी ज़िंदगी पे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा, हमारी ज़िंदगी उसी एक धर्रे में एक रूटीन में फंसी हुई है जिसमें हम हमेशा के लिए रह जाएंगे। तो आई थिंक समीर कहीं ना कहीं वहाँ तक टच करने की बात करती है कि आम आदमी कहाँ इफेक्ट हो जाता है इन बड़े इवेंट से, फिर प्लस उसके साथ उसके पीछे का ब्लैक वाइट को और क्लियरली समझने के लिए फिर एक सस्पेंस आता है जो आपने तो देखी है, पर मैं बाकी ऑडियंस के सामने रिवील नहीं करना चाहूँगा, तो वो जो फिर सस्पेंस आता है वो उसको और एक दूसरी साइड से एक रोशनी डाल के उसके बारे में आपको क्लैरिटी देता है कि आप जो देख रहे थे क्या वो सच में था जी। क्या वो उसी तरह था जैसे आप देख रहे थे या आपको लग रहा था, क्योंकि आप मान चुके हैं, आई थिंक वो परसेप्शन वर्ड जो द परसेप्शन समीर द परसेप्शन हाँ, तो आई थिंक वो परसेप्शन जो है वो दैट इज दी थिंग जिसने मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेट किया था फिल्म करने के लिए, और मेरे हिसाब से इस फिल्म का यूएसपी वही है जी। वो अगर परसेप्शन वाला सीन अगर हम वो हटा देते हैं हाँ। वो पूरा पार्ट हम हटा देते हैं, उनका डायलॉग है कि हम सब एक परसेप्शन हम बनाते हैं, परसेप्शन बना के चलते हैं जो डायलॉग ट्रेलर में भी आया हुआ है, वो अगर आप वो हटा देते हैं सडनली इट बिकम्स अ रेगुलर फिल्म, देन उसके बाद कुछ बचता नहीं है। और इसी के चलते जो अभी आपने जैसे मुझे अपने कैरेक्टर के बारे में बोला, आई थिंक कैरेक्टर तो इज क्वाइट क्लियर कि एक इंजीनियरिंग स्टूडेंट जो कि एटीएस अपनी इन्वेस्टिगेशन के लिए जिसको इस्तेमाल करती है, और मोल बना के एक टेररिस्ट जो जिसके बारे में पता लगा है बॉम्ब ब्लास्ट में इन्वॉल्व था उसके घर पे भेज के इन्फॉर्मेशन निकालने की कोशिश कर रही है, तो आई थिंक वो तो एक बड़ा फ्लैट, और आई डोंट थिंक इट इज़ द कैरेक्टर, इट इज़ जस्ट द काइंड ऑफ रोल, मैं बोल सकता हूँ कि ये पार्ट ऐसा सा है। हाँ, सो आई थिंक वॉट वी ट्राइड, जिसमें एक और मतलब इंटरेस्टिंग चीज़ हुई जब दक्षिण में हम लोग बात करते थे इसके बारे में, हमने एक्सपेरिमेंट किया है, आपने देखा तो आपको पता होगा, वर्क किया नहीं किया ऑडियंस देखेगी तो वो बताएगी, कि वी हैव ट्राइड टू कीप माय परफॉर्मेंस नॉट कंप्लीटली कन्विंसिंग। टू बी वेरी ऑनेस्ट, इट वाज क्वाइट पॉलिटिकल द रीजन व्हाई आई सेलेक्टेड दिस फिल्म, बिकॉज जो भी चीज़ें हैं, जो बातें हमने बोली हैं बेसिकली समीर में, वो बातें लोग बोलने में थोड़ा डर रहे थे, कतरा रहे, हमें ऐसा लग रहा था कि लोग थोड़ा घबराते हैं शायद, तो हमारा बहुत क्लीन था एजेंडा कि हम खुल के वो बात बोलेंगे, और कमाल की बात ये हो रही थी कि मैं अपने घर पे ये सोच रहा था कि यार किसी को ना ये बोलना चाहिए, किसी को खुलना चाहिए, किसी को बिल्कुल निडर होके एक फिल्म बनानी चाहिए और उसमें काम करना चाहिए, और ऐसा ही यहाँ पे दक्षिण सोच रहे थे कि किसी को करना चाहिए, और हम वही बात करते हैं कि ये एक बड़ी कमाल की बात होती है कि जब आपको कंटिन्यूसली लगता रहे किसी को करना चाहिए, एक पॉइंट के बाद आपको रियलाइज़ होता है कि कोई करेगा नहीं, वो आप ही होंगे जिसको करना पड़ेगा, हमारा एक्चुअली ऑलमोस्ट वैसे ही हुआ, और फिर हम लोगों ने डिसाइड किया कि यार ये फिल्म बनाते हैं और ये फिल्म करनी है किसी भी हालत में, तो एंड वी वर लाइक के हाँ ये मुझे लगा कि दक्षिण हिम्मत कर रहे हैं ऐसी बात बोलने की, और मे बी मेरी वजह से थोड़ा शायद फ़ायदा हो पाए किसी भी लेवल पे, चाहे परफॉर्मेंस लेवल पे हो, चाहे किसी भी लेवल पे हो सकता है, तो आई वॉज लाइक के हाँ ये तो करना ही पड़ेगा, एंड वी जस्ट गॉट ऑन बोर्ड, पे स्क्रिप्ट पे कई डिस्कशंस हुए, कुछ ऊपर नीचे कर कर आके काट छाट के, तो फाइनल पर हमारी जो स्क्रिप्ट है जिस पर हमने फिल्म बनाई, तो एक्चुअली वो बड़ा आइडियोलॉजिकल डिसीजन था फिल्म करना रादर देन एनीथिंग एल्स। वो तो काफ़ी कुछ दिखता ही है उसमें भी, थिएटर, स्ट्रीट प्लेस वगैरह सब कुछ काफ़ी आता रहता है, इट्स वेरी, इट्स आई वुड से रॉनेस दिखाई है बट बहुत ही फिनिश्ड प्रोडक्ट है। थैंक यू, थैंक यू, दैट इज व्हाट आई वुड बी एबल टू टेल अबाउट द फिल्म। My last question for the day. So you're coming up in Ahmedabad again. Previously you had came up for Raees. I guess there was for very few days that you had came up for Raees. Two or three days. Now with Samir, you had a prolonged stay in Ahmedabad. Yeah. And almost a month. Almost a month. Yeah. Okay. So tell us some anecdotes about Ahmedabad in case you have.
And Baba, there are many anecdotes actually, and I think my best memories are related with food. As I'm बहुत खाने का बहुत शौक है और बहुत ज़्यादा पसंद है, हर तरह का खाना खाना पसंद है. और अहमदाबाद आए थे, शूट वूट कर रहे थे ना. ऑब्वियसली एक तो शूट में ही होता है कि आप बहुत ज़्यादा बिजी रहते हो तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलता. बट स्टिल हमने खाने के इतने जगह एक्सप्लोर करी है. ऐसे एक मैं हर आदमी से शेयर करता हूँ वो अलम, क्योंकि मेरे दिमाग में रह गया है. हमारे मेरे ख्याल से शाम का नाश्ता था या सुबह का, तो मुझे वो याद नहीं, नाश्ते का टाइम था. और जलेबी और फाफड़ा आया हुआ था. और मैं ऐसे बैठा था और बैठे कुछ बात करते हुए कुछ सोच रहा था, और अपना फाफड़ा मैंने खाया थोड़ा सा, और मेरा मुंह एकदम नमकीन हो गया. मैंने कहा यार नमकीन हो गया, जलेबी रखी, तो मैंने जलेबी खा ली. जलेबी खाया तो लगा यार मीठा हो गया मुँह, तो मैं फिर वो खा लिया. और मैं खाता ही रहा, और मैं पागलों की तरह पता नहीं किस ट्रिप पे था, मतलब आई वॉज मैड. मैं बस खाए जा रहा हूँ, बस मैं खाए जा रहा हूँ खाए जा रहा हूँ. बहुत देर बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि मैंने क्या किया है, ये सब खत्म हो चुका है, अब ये खाली है. अब जलेबी के सिर्फ टुकड़े बचे हैं और उसका भी बुरादा बचा, अब कुछ बचा नहीं है. तो वो मेरे दिमाग में ना रह गया है. तो मैं अब कभी भी देखता हूँ फाफड़ा जलेबी तो मुझे डर लगता है अपने आप से ही कि ये इसमें से ना दो उठा के रख लो अपने पास और दूर जाके बैठ के खाओ, वरना आप ये टेबल पे जो रखा है जी वो सब खा जाओगे. बहुत ही ज़बरदस्त है. आई थिंक सो ज़ीशान का लाइफ एंड जर्नी भी इस तरह से था, जो कि मूवी भी इस तरह का, इट्स कमिंग फ्रॉम समथिंग एल्स, इट्स गोइंग समवेयर एल्स. ज़ीशान का भी जर्नी, ही डिडंट प्लान टू बी एन एक्टर एंड नाउ ही इज वन ऑफ द बेस्ट वंस दैट आई एम सीइंग दैट आर ग्रोइंग राइट नाउ. थैंक यू. And let's wish all the best to you, all the best to Sameer. Please do watch it on September 8, 2017. Please do. And thank you for coming, Zeeshan. Thanks a lot. Really great. It was super. And I think I just love this. Please. I'll take this. Sure, of course. Thank you so much for watching. This is Himanshu from Creative Yatra signing off.